हेलो एवरीवन, DWF 1200A मॉडल नंबर है और ये डॉलन्स की वॉशिंग मशीन है। इसको फंक्शन इसका बहुत आसान है, बस आपको पावर बटन ऑन करना है। उसके बाद फंक्शन का प्रोसेस आपको सेलेक्ट करना है, डेलिकेट, हैवी, नॉर्मल, व्हाटएवर यू वांट, और उसके बाद आपको उसको ऑन कर देना है। बस ये इतना ही आसान है, लेकिन इसका लिंक मुझे कहीं भी नहीं मिल रहा था और जब मैंने ये मशीन ली तो मुझे उसको प्रोसेस करना नहीं आ रहा था। इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई ताकि आपके लिए भी आसानी हो जाए और अगर कोई मेरी तरह परेशान हो रहा हो तो वो मज़ीद परेशान ना हो। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू नेक्स्ट टाइम, बाय बाय।